الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبوب فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ أو كما قال عليه الصلاة والسلام برادران اسلام معزز سامعین کرام اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں دنیا میں جتنی نعمتیں عطا کی ہیں ان نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت وقت ہے اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کے اندر سب سے زیادہ قسمیں وقت کی کھائی ہیں کہیں پر صبح کی قسم کھاتے ہیں کہیں پر رات کی قسم کھاتے ہیں کہیں پر زمانے کی قسم کھاتے ہیں اور زمانے کا تعلق بھی وقت سے ہوتا ہے تو اللہ نے قرآن کریم میں اگر کسی چیز کی قسم کھائی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ کے نزدیک اس کی اہمیت ہے وہ عظیم الشان ہے اس کا مقام ہے مرتبہ ہے اور وہ کوئی اہم چیز ہے اس لیے اللہ اس کی قسم کھا کے اپنے بندے کو کوئی بات کہہ رہے ہیں لہذا قرآن کے مطالعہ سے معلوم ہوتا ہے کہ جہاں پر اللہ نے دنیا کے اندر بے شمار نعمتوں سے ہمیں نوازا ہے وہیں پر ہمیں جو وقت جیسی عظیم نعمت دی ہے اس وقت کی قدر ہمیں کرنی ہوگی اگر ہم وقت کی قدر نہیں کریں گے اگر ہم وقت کی عظمت اور فضیلت کو نہیں سمجھیں گے اگر ہمارے دل میں ہماری نظر میں ہمارے دماغ میں وقت کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی یاد رکھیے کہ وہ انسان کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا ہے جس انسان نے وقت کو اہم سمجھا اس کے دل میں وقت کی اہمیت آئی اور اس نے وقت کو ہی سب کچھ سمجھا کہ دنیا میں اس وقت کے ساتھ ہی انسان ترقی کی طرف بڑھ سکتا ہے تو وہی انسان زینہ بزینہ وہ ترقی کرتا جاتا ہے اور وہ آگے بڑھتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن حدیث پاک کے اندر ارشاد فرمایا کہ لا تزال قدم ابن آدم یوم القیامہ حتی یسأل عن خمس کہ قیامت کے دن حضرت انسان کے قدم اس وقت تک نہیں ہٹ سکیں گے جب تک ان سے پانچ سوالات نہ کر لیے جائے ان میں سے پہلا سوال یہ ہوگا وَعَنْ عُمْرِهِ فِي مَا أَفْنَاهُ دوسرا سوال ہوگا وَعَنْ شَبَابِهِ فِي مَا أَبْلَاهُ کہ عمر کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ ہم نے جو تمہیں 70 سال کی عمر عطا کی تھی 80 سال کی عمر عطا کی تھی 100 سال کی عمر عطا کی تھی اس کو تم نے کیسے فنا کیا اس کو کس میں استعمال کیا وَعَنْ شَبَابِهِ فِي مَا أَبْلَاهُ اور تمہیں جو ہم نے جوانی دی تھی اس جوانی کو تم نے کس میں پرانا کیا اس کو کس میں ختم کیا آپ غور کیجئے پانچ سوال میں سے ہمیں 3 نہیں بتانا ہے صرف 2 میں غور کیجئے تو عمر کا تعلق بھی وقت سے ہے اور جوانی کا تعلق بھی وقت سے ہے عمر کا تعلق بھی وقت سے ہے اور جوانی کا تعلق بھی وقت سے ہے اس حدیث پاک کے اندر بھی
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही फरमा रहे हैं कि तुम्हें वक्त की हिफाजत करनी है, तुम्हें वक्त की अहमियत को समझनी है और उस वक्त का सही इस्तेमाल करना है। किसी कहने वालों ने अरबी में कहावत कही कि अल वक्तु अथमनु मिन अज़हब, के वक्त सोने से गोल्ड से भी ज्यादा कीमती है। टाइम इज मनी, अंग्रेजी में कहते हैं कि वक्त ही ये असल सरमाया है, वक्त ही ये दौलत है। इसीलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके से फरमाया, मिन हुस्न इस्लामिल मरई तर्कुहु मा ला यानीही, कि आदमी के इस्लाम की खूबी इस बात में है कि वो लायानी बातों को तर्क कर दे, वाहियात खुराफात को वो छोड़ दे। अब गौर कीजिए तो इस हदीस पाक के अंदर भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इज़ात औकात से ममानत और हिफाजत औकात के एहतमाम की तरफ इशारा फरमा रहे हैं कि अगर तुम लायानी बातों में अपने वक्त को ज़ाय करोगे, लायानी और खुराफात वाहियात में अपने वक्त को सर्फ करोगे, तो याद रखो कि फिर तुम्हारे इस्लाम की खूबी इस बात में नहीं है। अगर खूबी चाहते हो तो वक्त की हिफाजत करो, वक्त की हिफाजत का एहतमाम करो और उसको ज़ाय होने से बचाओ। इस हदीस पाक के अंदर भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी मौजू की तरफ इशारा फरमाया और कुरान करीम के अंदर भी जो सवाल होगा इस दुनिया में गुजारे हुए वक्त के बारे में कि या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाहा वलतंज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिगद وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ, اس آیت پاک کے اندر بھی اللہ نے کہا کہ ہر انسان کو جو ایمان والا ہے اور اس ایمان والے کو جسے اللہ کا خوف ہے ڈر ہے تو وہ ہمیشہ اپنے آپ کا جائزہ لیتا رہے, اپنے آپ کا وہ تا پرکھتا رہے اور اپنے دامن میں جھانک کے دیکھتا رہے کہ وہ کل قیامت کے لیے آگے کیا بھیجا ہے। गोया कि ये जो वक्त हम गुजार रहे हैं और इस वक्त के अंदर जो हमारी एक्टिविटीज़ है, कारकर्दगी है और हमारी जो भी मशगूलियात और मसरूफियात हैं, ये किस नौयत के हैं, ये सब आगे जा रहा है। जब हम अपने वक्त मुकर्रदा पर मैदान हश्र में पहुंचेंगे और वहाँ पर सवालों जवाब होगा, नामे अमाल खोला जाएगा, तो वहाँ पर जो कुछ हम इस औकात में कमा करके भेजे होंगे वो सब सामने होगा। कुरान कौम को दावत दे रहा है कि वल तंजुर नफ्सुम मा कद्दमत लिगद, हर इंसान को, हर जान को अपना जायजा लेना है कि वो आइंदा कल के लिए क्या भेज रहा है। हम सुबह से शाम तक जो करते हैं वही आगे जाता है, सुबह से शाम तक हम जो करते हैं वही नामाए अमाल में दर्ज होता है। तो मेरे मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, वक्त कितना अहम है कि अगर इस वक्त की हमने सही कदर नहीं की और इसकी सही अहमियत को दिल में नहीं बैठाया तो वो इंसान न कामयाब हो सकता है दुनिया में और न ही आखिरत में। अगर हम चाहते हैं कि हमारी कामयाबी दुनिया में भी हो और आखिरत में भी हो तो हमें सबसे पहले फोकियत देनी होगी, अहमियत देनी होगी औकात को, और उस औकात में हम अपने आप को सही इस्तेमाल करें और जो वक्त हमारे लिए जिस इस्तेमाल के लिए है उसी में इस्तेमाल करें। अगर हम अल्लाह के बतलाए हुए और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बतलाए हुए तरीके से हटकर वक्त का इस्तेमाल करते हैं तो याद रखिए कि फिर हमें दुनिया और आखिरत दोनों में नाकामी का सामना करना होगा। मेरे मोहतरम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके से फरमाया कि निअमतानी मक़बूलुन फीहिमा कसीरुन मिनन नास अस्सेहत वल फराग, के दो ऐसी नेमत है, दो ऐसी नेमत है जिसके ताल्लुक से अक्सर लोग धोखे में पड़े हुए हैं, अक्सर लोग धोखे में पड़े हुए हैं। एक तो सेहत है और दूसरी फरागत है। अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं इंसान के पास सेहत है, तंदुरुस्ती है, वो चलता फिरता हुआ नजर आ रहा है, इसको जाय कर रहा है, इसको जाय कर रहा है।
इसको गनीमत नहीं समझ रहा है, इसको अल्लाह की नेमत नहीं समझ रहा है। जब बीमार हो जाएगा, जब बिस्तरे मरज पर पड़ जाएगा, जब हॉस्पिटलाइज हो जाएगा, जब डॉक्टरों के जेरे इलाज चला जाएगा, तब उसे अल्लाह याद आएगा। अल्लाह के नबी फरमाते नहीं, सेहत है तो इसी वक्त इबादत करनी है, इसी वक्त अल्लाह को याद करना है, क्योंकि बसा औकात इंसान बीमार होता है तो इबादत तो माफ भी हो जाते हैं। उज्र और मजबूरी की वजह से ऐसी बीमारियां होती हैं जिनकी वजह से नमाज और बहुत सारी जो इस्लामी अहकाम है वो बंदे से साकित कर दिए जाते हैं, जो अल्लाह की तरफ से उज्र शरी होता है उसकी बुनियाद पर। लेकिन जवान जब सेहत है, तंदुरुस्ती है, ऐसे मौके में हम अगर अल्लाह को याद नहीं किए, अल्लाह की इबादत नहीं की हमने, तो याद रखिए कि इंसान अल्लाह के नबी की जबानी वो धोखे में पड़ा हुआ है। और फरागत, दूसरी नेमत फरागत है। हमारे पास वक्त है, हम खाली हैं, कोई दुनियावी मसरूफियात नहीं है, मशगूलियात नहीं है, और उस वक्त हम उसको यूं ही बैठ के लायानी बातों में जाय कर देते हैं, उसको हम काम में नहीं लाते, ना उसमें हम तस्बीह पढ़ते हैं, ना उसमें अल्लाह का जिक्र करते हैं, ना कुरान की तिलावत करते हैं, ना नवाफिल पढ़ते हैं, बस यूं ही ना जाने वाहियात में, खुराफात में। और इंसान की मशगूलियतों का वक्त तो आजकल मोबाइल इतना है कि जैसे ही वक्त मिला तो चलो उसको इस्तेमाल करते हैं, इस तरह से हमारा वक्त जाए हो जाता है। मेरे मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, ये दोनों नेमत की कदर कीजिए, और हमें जैसे ही सेहत की हालत हो तो हम उसमें ज्यादा से ज्यादा अल्लाह को खुश करने, अल्लाह को राजी करने की हम कोशिश करें। और इसी तरह जैसे ही हमें फरागत हो तो उस फरागत में याद रखिए कि फराइज तो हमें मशगूली हो दुनियावी या ना हो तो भी अदा करने हैं, लेकिन जब फरागत हो तो फराइज के अलावा जो नवाफिल हैं और जो सुनन है या तिलावत है, जो नफली इबादात हैं, उनको ज्यादा से ज्यादा अगर हम करेंगे तो यकीन जानिए कि फरागत जो एक नेमत है, उस नेमत का सही इस्तेमाल हमने किया। एक मौके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सहाबी को नसीहत कर रहे हैं। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل وهو يعظه कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक आदमी से नसीहत करते हुए फरमाते हैं कि इذ تنم خمسا قبل خمس कि पांच चीज को पांच चीज से पहले गनीमत समझो, पांच चीज को पांच चीज से पहले गनीमत समझो, वो नेमत है। पहली चीज फरमाई अल्लाह के रसूल ने कि शबाब का कबल हरामी का, कि जवानी को गनीमत समझो बुढ़ापे से पहले। ये जवानी है, बुढ़ापा आ जाएगा, कुछ भी नहीं करोगे। बुढ़ापे की हालत तो ना मुंह में दांत, ना पेट में आंत, कुछ भी नहीं कर सकता है। वो बिस्तर पे पड़ा हुआ है, सही से वो इबादत को बजा नहीं ला सकते हैं। तो जवानी को बुढ़ापे से पहले गनीमत समझने की नसीहत फरमा रहे हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, शबाब का कबल हरमी का, के जा बुढ़ापे से पहले जवानी को गनीमत समझो, वह सेहत का कबल सुकमी का, और बीमारी से पहले सेहत को गनीमत समझो। तीसरी चीज है कि वह गिना का कबल फकरी का, और मालदारी को गनीमत समझो मोहताजी से पहले, फकीरी से पहले। हर इंसान को फकीरी और फकर व फाका की नौबत आ सकती है, लेकिन अभी अगर आपके पास मालदारी है और आपके पास अल्लाह ने मालो जर से नवाजा है, आपको दिया है, तो उसका सही इस्तेमाल कीजिए, अल्लाह के रास्ते में खर्च कीजिए। और उसके बाद फरमाया के वह शुगल का कबल, वह फराग का कबल शुगल का, और फरागत को गनीमत समझो मशगूलियत से पहले। और पांचवी चीज है कि वह हयात का कबल मौती का, और मौत से पहले जिंदगी को गनीमत समझो। इन पांच चीजों में आप देख लें कि जवानी है, सेहत है, इसी तरह से मालदारी है, और फरागत है, और जिंदगी है, हयात है,
ये पांच चीजों के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नसीहत कर रहे हैं कि ये आप इसको अहमियत दो और इसको क्या है गनीमत समझकर सही इस्तेमाल करो। मेरे मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, इन तमाम आयातों अहादीस को सामने रखने के बाद अगर आप गौर करें तो मालूम होगा कि वक्त बड़ी नेमत है, वक्त की कदर करनी चाहिए। ऐ इंसान, वक्त की कीमत पहचान। क्योंकि एक बुजुर्ग कहते हैं कि मैं एक बर्फ फरोश से इबरत हासिल किया, उसके पास बर्फ थी और वो बर्फ बेचने वाला आवाज लगा रहा था कि भाइयों मेरी हिफाजत करो और मेरा साथ दो, मेरा ताउन करो, क्योंकि मेरे पास ऐसा सरमाया है जो धीरे धीरे खत्म हो रहा है। मेरा ऐसा सरमाया है जो धीरे धीरे खत्म हो रहा है, अगर तुम नहीं लोगे तो वो तो पिघल के खत्म हो जाएगा, वो सरमाया पिघल कर खत्म हो जाएगा। कहा कि जिंदगी भी इसी बर्फ के मिसल है। कहा हो रही है उम्र मिसल बर्फ कम, हो रही है उम्र मिसल बर्फ कम, चुपके चुपके रफ्ता रफ्ता दम बदम। ये बर्फ जिस तरह रख दीजिए और धीरे धीरे पिघल करके वो खत्म हो जाती है, उसी तरह इंसान की जिंदगी बर्फ की तरफ पिघल रही है और वो धीरे धीरे इंसान की जिंदगी खत्म हो जाएगी। मेरे मोहतरम बुजुर्ग और दोस्तों, मैंने खुतबे के अंदर जो है एक आयत पढ़ी है, उस आयत को इस मुनासबत से कि हम सब जानते हैं कि हमने 2020 का साल मुकम्मल करके 2021 में दाखिल हो गए हैं। ये बात तो तय है कि अगर हमारे पास 100 रुपया हो और उस 100 रुपये में से 1 रुपया हम किसी को दे देते हैं, खर्च कर देते हैं, तो बताइए हमारा सरमाया घट जाता है, कम जाता है, यानी वो 99 हो गया, एक और देंगे 98 बच जाएगा। तो जब माल कम जाएगा तो खुशी की बाइस होगा या कि गम होगा? अगर आपका माल कमता जाएगा, एक वक्त आएगा कि वो 100 रुपये पूरे खत्म हो जाएगा, तो ये कोई खुशी की बात नहीं है। हमारी दौलत जैसे जैसे खत्म होती जाएगी तो ये खुशी नहीं है। दौलत आती है तो खुशी होती है, जाती है तो खुशी नहीं होती है। ये जो साल है जैसे जैसे जा रहा है, अल्लाह की तरफ से फिक्स है, सांसें भी फिक्स है और साल भी फिक्स है। हमें अगर 100 साल मिले हैं तो अगर उसमें से 1 साल गुजर गया तो अब तो हमको 99 साल ही दुनिया में रहना है। 1 साल हमारे माइनस हो गए, कम हो गए, तो कोई खुशी की बात नहीं है। इसलिए खुशी किस चीज में होनी चाहिए? जिसमें हमने अल्लाह और उसके रसूल और ये शमसी साल गुजर रहा है, क्योंकि इस्लामी साल तो मुहर्रम से शुरू होता है और ये साल जो गुजर रहा है ईसवी साल, ये नबी ईसा अलैहिस्सलाम से शुरू होता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 500 साल पहले ईसा अलैहिस्सलाम की वफात हुई है और वहीं से वो सिलसिला चला है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाना में भी ये साल आता था, जाता था, और इसी तरह सहाबा के जमाने में, ताबीन के जमाने में, तबे ताबीन के जमाने में, सल्फ़े सालहीन के जमाने में, औलिया अल्लाह के जमाने में, बुजुर्गाने दीन के जमाने में ये आ रहा है, जा रहा है। लेकिन उन लोगों ने इस साल को जश्न नहीं मनाया, त्योहार के तौर पर नहीं देखा, क्योंकि इस्लाम में कोई भी त्योहार होता है तो वो कोई पैगाम देके जाता है। लेकिन आप याद रखिए कि इसमें जश्न मनाना या कि न्यू हैप्पी ईयर कहना, ये ना कोई इबादत है ना कोई बाबरकत है। तारीख के मुताला से सिर्फ इतना मालूम होता है कि ये 19वीं सदी में इसका इजाद हुआ और बर्तानिया के अंदर जो रॉयल नेवी के नौजवान हुआ करते थे वो अक्सर जिंदगी गुजारते थे बहरी समंदरों के जहाजों के अंदर, जो समंदर में जहाज होते उनके नौजवान वहां गुजारते और काफी अरसा होने की वजह से वो लोग बोर हो जाते थे और थक हार करके वो लोग कुछ ना कुछ जश्न मनाने का सोचते थे। उसमें शबाबो कबाब सब कुछ होता था, फिर रात में थक हार के सो जाते थे। इस तरह से ये सिलसिला शुरू हुआ। एक मर्तबा लिखा है कि तमाम अफसरों ने 31 दिसंबर को जमा हुआ और 12 बजते ही उसने मोमबत्ती जो लाइट था, जो उस जहाज के अंदर कॉन्फ्रेंस हॉल था, उसको बहुत अच्छी तरह से सजाया और उसके अंदर जो है 12 बजते ही उसने लाइट बंद कर दी और उसके बाद जो है 1 मिनट पर जो है उसको ऑन किया और चालू किया। और उसका जो सबसे बड़ा अफसर था उसने कहा हैप्पी न्यू ईयर,
तो गोया हैप्पी न्यू ईयर नाइट का जो आगाज ये बर्तानिया से चला, आप जानते हैं कि चाहे वो क्या है बर्थडे हो या के फादर डे हो, मदर डे हो, चिल्ड्रेंस डे हो या के वैलेंटाइन डे हो, ये सारे डे जो हैं ये सब के सब यहूद और नसारा के इजाद करदा है। इसलिए मैंने कुरान की आयत पढ़ी कि या अय्युहल्लज़ीन आमनू ला तत्तखिज़ुल यहूदा वन नसारा, अल्लाह फरमाते हैं यहूद और नसारा को तुम ए ईमान वालों दोस्त मत बनाओ, वो तुम्हारा दोस्त हरगिज नहीं हो सकते हैं। बादुहुम औलियाउ बाद, वो आपस ही में एक दूसरे के दोस्त होते हैं। अल्लाह फरमाते हैं वमन यतवल्लहुम मिनकुम, कि तुम में से जो कोई उनसे दोस्ती करेगा, याद रखिए दोस्ती से मुराद कल्बी दोस्ती है, वरना हम लोग जो है ऑफिस में होते हैं, दुकानों में होते हैं, बाजारों में होते हैं, मिलते जुलते रहते हैं, उस रस्मी मुलाकात का एतबार नहीं है। कल्बी मोहब्बत के बारे में कुरान कह रहा है कि बादुहुम औलियाउ बाद, वो आपस में एक दूसरे के दोस्त होते हैं, तुम्हारा दोस्त नहीं। वमन यतवल्लहुम मिनकुम, अब तुम में से जो कोई उससे दोस्ती करेगा, दोस्त होगा, फइन्नहु मिनहुम, तो वो शख्स भी उसी में से होगा। इन्नल्लाह ला यहदिल कौम अज़्ज़ालिमीन, और वो शख्स जालिम होगा, जालिम को हिदायत नहीं मिलेगी। इसलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत मुबारका के पेशे नजर फरमाया मन तशब्बह बिकौमिन फहुव मिनहुम, के जो शख्स जिस कौम की क्या है इख्तियार करेगा, तशब्बु इख्तियार करेगा, और जिस कौम का हुलिया इख्तियार करेगा, उसके चीजों को, त्योहारों को, रहन सहन को, उठने बैठने को पसंद करेगा, तो उसका हश्र भी कल कयामत में उसी के साथ होगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि हम सबको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान और कुरान करीम के फरमुदात के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए, और वक्त जो एक अजीम नेमत है उस वक्त की सही कदर करने की तौफीक अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।